यह मिनी कंबाइन वाथोरी मिनी एक्सवेटर जेसीबी कार दिन चाइना वाली है। कमिंग सुन है, भारत में नहीं आई है, इंडिया में। मेरी देख सको हो छोटी जो मिनी कार जो गाड़ियाँ कुंशी गाड़ी में बैठ ले उसमें भी चलेगी। कुंशी गाड़ी में ले जाओ उसमें। इसका अच्छा देख लो। इसके चलाने के गियर वगैरह कंट्रोल छोटे काम में हाथ बहुत बढ़िया गाड़ी छोटी है मशीन है। इसके बारे में डिटेल है। ये किस किस काम में यूज करीदा है। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो। थैंक यू दोस्तों।